हेलो गुड मॉर्निंग गाइस। आज मैं DJI Osmo 6 एक्शन कैमरा और माओनो का जो माइक होता है, जो वाइड माइक, जो जुगाड़ वाला माइक, इसका साउंड टेस्टिंग करने के लिए निकला हूँ। देखते हैं इसका साउंड कैसे है और इसका मैंने सेटिंग जो किया मैं आपको शेयर करूँगा। ठीक है, क्या क्या सेटिंग किया था। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो अभी मैं इस्कॉन मंदिर रोड में हूँ। यह है इस्कॉन मंदिर रोड। राइट से जाएंगे सेवक रोड, लेफ्ट से जाएंगे इस्कॉन मंदिर रोड। तो अभी हम सेवक रोड की तरफ जा रहे हैं साउंड टेस्टिंग के लिए, ओनली फॉर साउंड टेस्टिंग। बहुत लोगों ने बताया कि ये सेटिंग करो, वो सेटिंग करो। मैं खुद अनुभव करना चाहता हूँ कि एक्चुअल सेटिंग में होता कैसे है। और ये चीन माउंट कैमरा है जो मैंने लगाया है। ये मेरा आगे जो देख रहा है ये वाइज़र है, ये टूरिंग वाइज़र है, इसीलिए रोड में ये लगता है कि कुछ ब्लॉकेज शैडो जैसा। और जिस गाड़ी से मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ यह है हीरो जूम 160 मैक्सी स्कूटर। तो मुझे मैक्सी स्कूटर बहुत पसंद है, तो इसीलिए मैं लगा रहा हूँ ये। रास्ता खड़ा है। अब यहाँ से जाएंगे हम राइट की तरफ। राइट जाएंगे तो सालुगढ़ा, सिक्किम, कालिम्पोंग। अच्छा, ये है सेवक रोड। और जिस जगह से मैं टेस्ट कर रहा हूँ ये है सिलीगुड़ी सिटी इन वेस्ट बंगाल। ठीक है, ये जो रास्ता जाता है ये सिक्किम, कालिम्पोंग, असम, यहाँ की जो डुअर्स का टी गार्डन एरिया है उधर के जाता है। अभी मैं राइड कर रहा हूँ 50 किलोमीटर्स पर आवर। और मैंने जो माइक सेट किया है बिल्कुल चिन के नीचे, जैसा यूट्यूब में भाई लोग बताते हैं। तो आई एम ऑल्सो जस्ट ट्राइंग टू सी हाउ द साउंड वर्क्स। ठीक है, अब थोड़ा स्पीड बढ़ाता हूँ। अभी मैं 60 की स्पीड पे जा रहा हूँ, 60-70। तो साउंड कैसे आते हैं आप लोग सुन सकते हो। ये बिल्कुल चीप एंड बेस्ट अफोर्डेबल माइक सिस्टम है। DJI का जो माइक होता है वो बहुत एक्सपेंसिव होता है, तो अभी मैं फ़िलहाल अफोर्ड नहीं कर सकता उसको। ये सुबह सुबह 6 o'clock टाइम पे मैं टेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि ट्रैफिक कम होता है। दिन में तो ये जगह बहुत ही भीड़ रहता है और माइक टेस्ट करना संभव नहीं है। जस्ट टेस्टिंग गाइस, इफ़ इट वर्क्स प्रॉपर्ली। अगर साउंड अच्छा आता तो इसी से कंटिन्यू करूँगा, नहीं तो मुझे फिर कुछ और ऑप्शंस ढूंढने होंगे। और वो जो देख रहे हो वो पॉइंट है, जंक्शन पॉइंट, जो नया फ्लाईओवर बन रहा है, वो डायरेक्टली सिक्किम कालिम्पोंग की तरफ जाते हैं। ठीक है, यहाँ से यू टर्न लेता हूँ और मुझे उतना दूर नहीं जाना है, बस ये टेस्टिंग के लिए है। ठीक है,
ये DJI Osmo 6 भी मैंने रिसेंटली लिया था, मोटो ब्लॉगिंग के लिए ही लिया हूँ। आई एम अ न्यू राइडर, आई एम अ बिगिनर, सो हो सकता है बहुत चीज़ जो भाइयों को पता है वो मुझे पता नहीं है। धीरे धीरे मैं भी सीख जाऊँगा अपनी एक्सपीरियंस के साथ। अपनी जो कमियां हैं, गलतियां हैं, उसको तो सुधारना ही पड़ेगा। दिस इज़ द मॉर्निंग व्यू ऑफ सेवक रोड, सिलीगुड़ी, वेस्ट बंगाल। Now I'm going towards 60-70 kilometers per hour. देखते हैं साउंड कैसा आता है। मैंने वो डेड कैट जो आता है ना, वो लगाया नहीं अभी, बस प्लेन जो आता है स्पॉन्स के साथ माइक, वही है, और उसके साथ भी मैं नेक्स्ट टाइम टेस्ट करूँगा। मुझे लगता है मेरी जो ये एक्शन कैमरे की एंगल है, थोड़ा ऊपर उठाना पड़ेगा। अब मैंने ज़्यादा नीचे लगाया था, लेकिन ये वाइज़र के कारण उतना अच्छा नहीं लग रहा है। बिकॉज ऑफ वाइज़र मुझे थोड़ा इसको ऊपर करना पड़ेगा। एडिशनल इसका जो एक्सेसरीज है मुझे लगाना पड़ेगा, लग रहा है मुझे। ठीक है, अब राइट ले रहा हूँ, घर वापस जा रहा हूँ और देखता हूँ साउंड कैसा है, और आप लोग भी सुन लो कि साउंड कैसा है। ठीक है, थैंक यू गाइस, लेट्स सी।